हेलो गाइस, स्वागत है अपने नए ब्लॉग के अंदर। भाई साहब, क्या गजब की चीज़ बनाई है भाई साहब, देख सकते हो गाइस। प्लान के अंदर गाइस होटल बनाई हुई है, देख सकते हो। कमाल की चीज़ है गाइस, कमाल की, एक नंबर लग गाइस। प्लान के अंदर भी गाइस होटल बनाई है, देख सकते हो। ये अहमदाबाद के अंदर है गाइस। गाइस कई लोगों का सपना होता है इसके अंदर बैठने का, अपन वो बैठ नहीं सकते हैं। जैसे मेरे जैसे होंगे वो। गाइस अब कोई चिंता वाली बात नहीं है गाइस, आप आ सकते हो अहमदाबाद। सिलेस के पास में ही, मतलब रिंग रोड पे ही है।